मैं खांसी हूं, मुझे इतना इग्नोर क्यों करते हो? कभी पोल्यूशन बोल देते हो, कभी वेदर, और कभी बस नॉर्मल समाज के इग्नोर कर देते हो। पर कभी सोचा अगर मैं वार्निंग हूं तो? इसलिए बना है कॉफ स्कैन एआई। बस अपनी कॉफ रिकॉर्ड करो, एआई तुम्हारी कॉफ पैटर्न्स एनालाइज करता है। तुम्हारी खांसी तुम्हें कुछ बताने की कोशिश कर रही हो सकती है। एआई के साथ उसे समझना शुरू करो।